हेलो नमस्कार। आज हम आपके लिए लाए हैं बलगम वाली खांसी यानी वेट कफ सिरप, जिसे एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप के नाम से भी जाना जाता है। उस सिरप का नाम है ब्रोजेडेक्स, जो देखने में इस तरीके से होता है। 100 ml का ये सिरप डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज के द्वारा मार्केट में उपलब्ध कराया जाता है 142 रुपए में। बड़ों के लिए 10 ml दिन में 2 बार, और बलगम वाली खांसी में आराम मिलता है। फंसा हुआ बलगम आसानी से निकल जाता है। बात करें इसके कंटेंट की, तो इसमें होता है ट्रिब्यूटलाइन सल्फेट 1.25 मिलीग्राम की मात्रा में, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 मिलीग्राम की मात्रा में, और गुआफेंसिन 50 मिलीग्राम की मात्रा में, और साथ में मेंथाल 2.5 मिलीग्राम की मात्रा में। तो अकड़न जकड़न हो, बलगम वाली खांसी हो, फेफड़े में बलगम जमा हो, सभी को निकाल देता है ब्रोजेडेक्स सिरप।